हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज संडे है और मैं निकला हूँ राइड पे अपने ग्रुप के साथ। तो अभी हम जा रहे हैं थोड़ा सा स्पिन के लिए, फिर देखते हैं आगे क्या बनता है। तो अभी आपको दिखाऊंगा मैं अपनी हाइपर राइडिंग के भी। ये गया एक एंटोर पे बंदा, ये अभी पीछे रह गया, ड्यूक 200 पे आ रहा है। और आज मैंने अपनी बाइक का टायर भी चेंज करवाना है, तो शाम को मैं जाके इसको बर्नआउट करके बिल्कुल फाड़ के ख़त्म करूँगा। उसके बाद मैं इसमें नया टायर डलवाऊँगा आज। तो देखते हैं कौन सा टायर इसमें मैं आज डलवाऊँगा। तो उससे पहले भी हम राइड पे जाएंगे। और ये अपने साथ ड्यूक 200 है, ये और साथ में वो चल ले पास। और हम जाते हैं बाइक। ये भी अपना पेट रोड बन गया है। हर संडे हम यहाँ पहुँचे होते हैं बाइक से उड़ाने। अच्छा रोड है भगाने के लिए। चल भगा। तो एक्चुअली इसका टायर चेंज करवाने जा रहा हूँ मैं अभी। बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है इसका पिछला टायर। तो वैसे ख़त्म तो अगला भी है, पर अभी मैं पिछला चेंज करवा रहा हूँ क्योंकि काफ़ी दिक्कत दे रहा है ये। इसका हवा लीक हो जा रही है बीच बीच में। तो बस अभी जा रहा हूँ मैं बाइक का इसका टायर बदलवाने। देखते हैं कौन सा टायर डलवाता हूँ। एक तो सैटरडे को मार्केट में ट्रैफिक ही बहुत ज़्यादा होती है। गाड़ी पे आओ तो भाई हालत ख़राब हो जाती है। गाड़ी पे तो फंसने वाला काम हो जाता है। ओ भाई कितना ट्रैफिक है वहाँ। एक तो यहाँ लैंडस्लाइड हो रखा है सामने, तो अब हमें हाईवे से जाना पड़ेगा। यहाँ से रास्ता बंद है, ऑलमोस्ट बराबर ही पड़ेगा क्योंकि मुझे जाना है एंड पे ही है। जल्दी से जल्दी पहुँचना है, 7 बजे वो बंद कर जाएगा। और एक तो टायर में मेरे हवा नहीं है, भगा नहीं सकता अभी। और ये रहा सामने शोरूम जहाँ मैं बाइक का टायर बदलवाऊँगा। योकोहामा, मिचेलिन, अपोलो, सिएट सब मिल जाएगा आपको यहाँ पे। चलो देखते हैं। तो भाई ये टायर हमने सिलेक्ट किया है MRF का रेव C1 150/17 सेगमेंट का ये टायर है। और अभी मैं यही यूज़ कर रहा है रिसेंटली, तो ठीक है टायर ये। तो अभी इसको डलवाते हैं चलो अपनी बाइक में।
तो भाई अभी बर्नआउट मार के पूरा टायर ख़त्म कर दिया है और अब हम नया टायर डलवाएंगे इसमें। तो भाई अब लग गया टायर चेंज करने हमारा। और ये देखो भाई पुराने टायर के हाल, बिल्कुल बर्नआउट मार के ख़त्म कर दिया है। ऑलमोस्ट ब्लास्ट ही होने वाला था ये उस टाइम। तो भाई अपना टायर डल चुका है और ये देखिए ठीक अच्छी काफ़ी मोटे ट्रेड्स हैं इसके और है रेडियल टायर है ये। और ये इससे फाइनल लुक आ रही है अब अपनी बाइक की।